सर, खाँसी में ब्लड आना, खून आना, ये नॉर्मल है या एबनॉर्मल है? देखिए, खाँसी में खून आना ये आम बात नहीं है, उसके लिए कुछ तो कारण रहना ज़रूरी है। पेशेंट को काफ़ी बार अगर खून आ रहा है तो उसका इवैल्यूएशन करना चाहिए कि भाई खून कहाँ से आ रहा है, या अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट से आ रहा है या लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट से आ रहा है। यानी पेशेंट को नाक से, मुँह से कभी-कभार आता है, या बहुत बार पेशेंट को लंग्स के अंदर से आता है, तो ये जाँच करना ज़रूरी रहता है। इसके अलग-अलग कारण रह सकते हैं, जैसे कई बार इन्फेक्शन के कारण होता है। इन्फेक्शन किसी भी कारण से हो सकता है, जैसे बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, वायरल इन्फेक्शन है, फंगल इन्फेक्शन है, या फिर इंडिया में मोस्ट कॉमन है टीबी का इन्फेक्शन। ये बहुत कॉमन चीज़ें हैं। इसके अलावा सबसे मेजर कॉज़ है कैंसर। अगर ऐसी चीज़ें कुछ दिखती है हमें, तो पेशेंट का इवैल्यूएशन करना ज़रूरी है। पेशेंट को एक्सरे करना, सीटी स्कैन करना, और ज़रूरत पड़े तो ब्रोंकोस्कोपी करके उसकी जांच करना ज़रूरी है, सो दैट हमको पता चले कि कारण क्या है, और जल्दी पता चलता है तो उसका हम डायग्नोसिस करके ट्रीटमेंट प्रॉपर करा सकते हैं।